हेलो किड्स एंड वेलकम बैक विद न्यू वीडियो। आज इस हरी हरी फसल में ग्रास में हमने क्या करना है, खिलौने देखने हैं। किसके लिए? आपके लिए बच्चों। तो चलिए जी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आज हमने जाना है इस हरी ग्रास में, इस बास्केट में उनको कलेक्ट करना भी है। तो चलिए जी शुरू करते हैं और जाते हैं। तो ये चलना शुरू किया है और अब जाते हैं टॉयज देखने के लिए। और ये देखो, वाह ये क्या है? ओए ओए ओए, ये तो बिल्कुल एक जबरदस्त ट्रैक्टर गाड़ी है बिल्कुल की। ये देखो, ये देखो देखो देखो, ये कैसी इतनी खूबसूरत ट्रैक्टर गाड़ी किस तरह चलती है। बिल्कुल एकदम अच्छी वाली ट्रैक्टर ट्राली मिल गई बच्चों। देखो, लाइक करो। अब जाते हैं आगे इस हरी हरी ग्रास में और जाते हैं। और ये देखो, सरसों के फूल के साथ ये एक अनोखा सा बस, इस पे क्या लिखे? सिटी बस प्राइम। तो ये एक बस मिला है हमें। देखो, बिल्कुल ज़बरदस्त वाला बस। ओहो, बिल्कुल ज़बरदस्त। और ये तो जाते हैं अब आगे, और आगे जाते जाते ये देखो, वाह कितना अच्छा वाला एक्सीवेटर है। देखो, ये एक है और ये दूसरा वाला। देखो देखो, लाइक तो करना पड़ेगा बच्चों, कितना अच्छा टॉय मिला है। और जाते हैं अब आगे और देखते हैं कि हमें क्या कुछ और मिलने वाला है कि नहीं। तो जाते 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 हैं और ये देखो देखो, ओ ये देखो, व्हाट इज दिस? वाह, ये तो ऑटो रिक्शा है। कितने सुंदर। देखो यार, मजा आ गया। किड्स, लाइक तो करना पड़ेगा। देखो, रख दिया कलेक्टिंग बॉक्स में और जाते हैं आगे। तो आगे जाते हुए हम एक और टाई की तलाश में और देखते हैं कि कुछ मिलने वाला है कि नहीं। तो जाते जाते इस हरी खेत में ये देखो, वाह ये क्या है? ये तो रेड कलर का पुलिस कार है बच्चों। देखो, बिल्कुल पुलिस कार है। रख दिया हमने कलेक्टिंग बॉक्स में और जाते हैं आगे। लेट्स गो। तो चलो जी, चलो चलो चलो, देखो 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 देखो, और ये देखो, वाह यस, ग्रीन टायर्स, ग्रीन ट्रॉली और येलो ट्रक बिल्कुल टिपर ट्रक के काम कर रहा है। बिल्कुल अभी अभी भी टायर गंदे हैं। देखो, टायर बिल्कुल गंदे हैं। तो ये काम कर रहा है। इसको उठाओ अपने बच्चों के लिए और रख दिया इधर। तो किड्स, कैसा लगा वीडियो? आई होप बिल्कुल अच्छा लगा होगा। तो लाइक करें प्लीज़, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो तक इंतज़ार करें। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। टेक केयर।